जन्नत तो सभी मांगते हैं, पर मिली हुई जन्नत की कदर कोई नहीं करता। खुदा ने यह सिफत औरत को बख्शी है कि वो पागल भी हो जाए तो औलाद याद रहती है। कभी मां बाप याद आए तो बहन भाई मिलकर बैठा करो। किसी के चेहरे पर मां मुस्कुराती नजर आएगी तो किसी के लहजे पर बाप। फिर तेरे गम को छुपाने का बहाना ढूंढा, फिर किसी कब्र पे जा बैठे बड़े बैन किए। मां एक ऐसी बैंक है जहां आप हर एहसास और दुख जमा कर सकते हैं। अपने वालिद से हम कलाम रहो, यूं वो बूढ़ा जवान रहता है। ममता की तारीफ ना पूछो, चिड़िया सांप से लड़ जाती है। आईना देखकर खुश हैं मेरी आंखें बेहद, आईना देखकर खुश हैं मेरी आंखें बेहद। मेरे चेहरे में मेरी मां की मुशाहबत भी है। मां से मोहब्बत करो, क्योंकि मां की परेशानी देखकर अल्लाह ताला ने सफा मरवा को हज का रुकन बना दिया। कुछ पल बैठा करो अपने बुजुर्गों के पास, हर चीज गूगल से नहीं मिला करती। रौनक मां बाप से ही होती है, उनके जाने के बाद चाहे जितनी भी आसाइशें हों, चेहरे पे यतीमी आ ही जाती है। मां की एक आदत खुदा से बहुत मिलती है, दोनों ही माफ कर देते हैं। मां बाप के पास बैठने के दो फायदे होते हैं, एक आप कभी बड़े नहीं होते, दूसरा वो कभी बूढ़े नहीं होते। मैंने ममता को तब देखा जब उसकी मौत की चंद समातें बाकी थीं। वो सरकारी अस्पताल के बेड पर पड़ी थी, सांप ने काटा था, जहर चढ़ने से दांत गिर चुके थे। डॉक्टर आया तो करीब होने का इशारा किया। डॉक्टर ने जब कान करीब किया तो कहने लगी, सस्ता टीका लगाना, मेरे बेटे की जेब खाली है।